नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपसे सर्दी और ज़ुकाम को जल्द ठीक करने का नुस्खा बताने वाली हूँ। ये नुस्खा 1 साल और उससे बड़े उम्र के बच्चों के लिए है। सबसे पहले हम 2 इंच अदरक का टुकड़ा लेंगे और इसे हम कद्दूकस कर लेंगे। अदरक को कद्दूकस करने से पहले हमें अच्छे से धो लेना है। कद्दूकस किए हुए अदरक को हम सूती कपड़े में डाल के इसे निचोड़कर इसका हमें जूस निकाल लेना है। इस तरह से हम एक एयरटाइट कंटेनर ले लेंगे, उसमें हम अदरक का जूस निकाल देंगे। आप देख सकते हैं 1 बड़ा चम्मच अदरक का जूस तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे 3 बड़ा चम्मच शहद। अब इसमें डालेंगे आधा चुटकी काली मिर्च पाउडर और इसे चम्मच से अच्छे से मिला लेंगे। हमारा सर्दी और ज़ुकाम को दूर करने वाला नुस्खा तैयार है। इसे आप एयरटाइट कंटेनर में बंद कर 1 हफ्ते तक यूज़ कर सकते हैं। इसे हमें रूम टेम्परेचर पर ही रखना है। 1 साल से बड़े उम्र के बच्चे को हमें आधा छोटा चम्मच दिन में 3 बार पिलाना है। बच्चों को इसे 3 से 4 दिन तक कंटिन्यू पिलाइएगा। बच्चों के साथ साथ बड़े भी इसे पी सकते हैं। बड़ों को आधा बड़ा चम्मच पीना है। बड़ों को इसे 3 से 4 बार पीना है। इसे आप 3 से 4 दिन तक कंटिन्यू पीजिएगा, आपको ज़रूर राहत मिलेगी। थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग द वीडियो। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।